क्या चल रहा है? हाँ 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 आयो मते कमस पेप पेरी लगा जा पेप रखो मत आए मते को हाँ पेप दे रखो मत पेप पर आए कितने सेकंड है यहाँ मशीन ये खंडे सही जगह था टिकटॉक कौन है यार ये यूट्यूब है कितने सेकंड है पंजाब गाइस मैं वेट कर रहा था मैंने सोचा क्या करूं फिर देखा कि एक खलासी रोटी बना रहा था मैंने सोचा ये बंदा मछली के पीस बना रहा है सालन के लिए अब ये सालन बनाएंगे इस मछली से ये देखो लाल रंग की रोटियां आपको पता है लाल रंग की रोटियां कैसे बना रहे हैं वो भी आपको दिखाता हूँ ये वही कमाया ये देखो भाई आग जल रही है रोटी रख दी इसने बिल्कुल गोल गोल रोटी देखना अब ये देखो निकाल रहे रोटी तैयार देखो माशाल्लाह बिल्कुल गोल रोटी करेंगे ये भाई ने मछली का सालन बना दिया माशाल्लाह देखो कितनी प्यारी खुशबू आ रही है देखो माशाल्लाह बेहतरीन ये जितने भी खलासी आप देख रहे हो ये रस्सी से स्टार्ट करने वाले हैं ना ये रस्सी जो है ये लोग खींचेंगे इससे जो है इंजन स्टार्ट हो जाएगी जितने भी बंदे देख रहे हो